thoracic 3 to thoracic 12. अब रिब केज एडजस्टमेंट है, ठीक है? हाँ, thoracic पार्ट नहीं आएगा, रिब केज कोई अलग से नहीं आएगा, thoracic पार्ट नहीं आएगा, ठीक है? रिब केज एडजस्टमेंट है, ठीक है? पेशेंट को शोल्डर पे हाथ रखना है, शोल्डर पे हाथ रखना है। अब ये यहाँ से आपको हाथ निकालना है, ठीक है? ये आपको ग्रिपिंग लेना है सेम, ठीक है? ये लॉक लिया, ये झटका दो, ठीक, फिर से देखिए, ये हाथ ऊपर, ये हाथ नीचे। तो फ्रंट से भी ले लो ना। ये 3 बार देना है कैसा? जैसा रिप की कंडीशन है। अच्छा, कितने बार साउंड का है? हाँ, ये पकड़ लो हाथ को। अभी आपको मैंने ये बताया था, याद है? हाँ जी। अभी ये सेम चीज है, बस हाथ को पकड़ना है। एक, सर अगर कोई पेशेंट हैवी हो और तो फिर कैसे करेंगे? हेवी है, यहाँ से पकड़ने की जरूरत नहीं है, यहाँ से पकड़ने की जरूरत नहीं, किसी को हेल्प लो, हाँ अपना जो स्टाफ होगा उसको बोलना है कि हाथ पकड़ खींचे इधर, हाँ और फिर आप यहाँ से पकड़ के इसको, या यहाँ से पकड़ के तो 1 2 3 कर दो। इसमें वन टेक का रेशो है। मेरा क्या करेगी? कुछ भी होता है। ये एडजस्टमेंट है, 3 टाइम करने से क्या होता है, अगर मसल पेशेंट ने कुछ स्टिफनेस भी किया रहेगा, 3 टाइम जब करेंगे तो स्टिफनेस नहीं होगा। अवगढ़ कम है। ये किसके लिए था? रिप केज जो है ना, ये इसके सर सामने से एक बार सामने वाला इसमें क्या करते हैं? घूम जाएगा, उस साइड कर दीजिए।